बहुत नाराजगी की बात है कि इंडिया की डिफेंडर कार पहली बार सऊदी अरेबिया रेस में हिस्सा लेने जा रही है और हमारे पास खुद का इंजन नहीं है। तो दरअसल बात ऐसी है कि सऊदी अरेबिया में एक डक्कर रेस होता है जहां पर सारी कंपनीज अपनी कार्स को भेजते हैं अपना परफॉर्मेंस शो और पावर दिखाने के लिए। और ये रेस लगभग 7,500 किलोमीटर का होता है, जिसे कंप्लीट करने में 10 दिन से भी ज्यादा लगते हैं। इस रेस के दौरान जितने भी कार्स हैं वो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिखाते हैं और इंडिया से ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि 2026 में हमारी टाटा की D7 XR डिफेंडर कार इस रेस में हिस्सा लेंगी। अब देखिए जितनी भी वहाँ पर कार्स है, पोर्श 911 हो, लैंड क्रूजर हो, ये सारा अपने खुद का इंजन लगाकर रेस करते हैं। लेकिन हमारे इंडिया की जो डिफेंडर है उसमें हम BMW की V8 4.4 लीटर टर्बो इंजन लगाकर रेस करेंगे। तो अगर ये रेस इंडिया जीतता है तो इसका सारा श्रेय BMW को जाता है। बाकी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए लाइक और फॉलो जरूर कर लेना और यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद।